सो ये रीअसेंबल कर दिया, कलर कोडिंग भी सही रखा, ये ब्लैक, उसके बाद येलो, रेड, और ये ब्लैक एंड रेड में फेज एंड न्यूट्रल लगेगा। ये अभी स्मूथ है। अब इनको ऊपर सीलिंग में टांगते हैं और इनके जो फिन्स है वो भी लगा देते हैं। सब कुछ अभी स्मूथ लग रहा है क्योंकि इनका जो बेस है, टॉप एंड बॉटम बेस थोड़ा लूज़ हो गया था और वो चलते चलते और ज़्यादा घिस गया था, थोड़ा बड़े हो गए थे इसके बेस, बेरिंग फिट होने वाले बेस जो है। अब इसके वजह से साउंड एंड स्टक एंड हमिंग सब कुछ हुआ था। अभी इसको मैं सीलिंग के ऊपर डाल के साफ़ कर दिया, स्मूथ भी है। सीलिंग के ऊपर डाल के दिखाता हूँ आपको। चल गया, फाइनल शॉट है।